हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं। आज मैं एक नई रेसिपी आपको बताने जा रही हूँ, छोला। और पूरी रेसिपी आप देखिए, एंजॉय कीजिए। इसके बाद आप बनाइए और आप बताइए कि कैसी बनी है। और हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटे वाले बटन को ज़रूर दबाएं।
देखिए कितना सुंदर लग रहा हो, कितना अच्छी खुशबू आ रही है। अगर आपको हमारी छोले की रेसिपी अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो घंटे बटन को ज़रूर दबाएं, हमें सब्सक्राइब करें ताकि हमारे नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारे चैनल को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, और आप अपने घर पे रहें, सुरक्षित रहें, और हमारा वीडियो ज़रूर देखें, और घर में आप रेसिपी ज़रूर बनाएं और देखें, अपने आप भी खाएं, अपने परिवार के साथ एंजॉय करें, और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर करें कि आपको हमारी छोटी रेसिपी कैसी